यार 10,000 पे गुजारा कर ले यार। वो नहीं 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 नहीं, तेरी जेब में बहुत पैसे पड़े, जेब चेक कराने जरा अपनी और पहले। मेरी जेब को गोली मार यार। ना ना मेरी शादी की पहली रात है यार। तेरी भाभी इंतजार कर रही है मुझे। नहीं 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 नहीं, 50,000। वो 50 कहाँ से? अभी तेरा मेरा 30 में डन हुआ। आसमान पे तेरा रेट पहुंच गया एकदम ही। नहीं नहीं नहीं, 50,000 से कम नहीं होगा। मैं तुझे भाभी से नहीं मिलने देता, जा। यार दूध पिलाई, जूता छुपाई, सारे पैसे कपड़े तक उतर गए मेरे। यार मैं तेरे आगे हाथ जोड़ता हूँ, बस कर नहीं दे। नहीं नहीं, 50,000 बस। कहाँ से लाऊं 50,000? अच्छा मेरी बात सुन, देख मेरी बात सुन। अभी मुझसे 30 ले ले, अगले महीने मेरी कमेटी निकलनी है, तू उसमें से बेशक 60 ले ले यार मुझसे, लेकिन अभी नहीं नहीं नहीं, 50 आज ही दो। यार तू मेरा भाई है। पूरे मुल्क में मेरा तमाशा बना हुआ है। तू मेरा भाई होकर मजीद तमाशा बना रहा है। और देख, जहाँ दो गंजे भाई मिलते और तमाशा बन जाए, सोशल मीडिया वाले छोड़ते नहीं है। नहीं नहीं नहीं, 50,000 बस। तेरी यही शोबाजियां मुझे नजर आ रही है पूरी जिंदगी। दोनों भाई